नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर आर के टीवी मेडिटॉनिक के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लिबुसेट टैबलेट के बारे में बात करेंगे। इसके यूज क्या होते हैं, इसका पॉपुलर ब्रांड्स के नेम क्या हैं, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हो सकते हैं, कितना लेना चाहिए और कब लेना चाहिए। आज हम बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के साथ में शेयर कर रहे हैं। और पॉपुलर ब्रांड्स के बारे में कुछ अगर हम समझें तो देखिए, बहुत ही कॉमन ब्रांड है जो लिबुसेट एम के नाम से आपको मार्केट में मिल जाता है। इसके साथ मॉन्ट्रेज, इसके साथ में लिबुसेट और साथ ही साथ आपको मिंटोकास्ट एलसी के नाम से मिलता है। लिबोरिड के नाम से भी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाता है। अब अगर बात करें कि आपके डॉक्टर इसे कब प्रिस्क्राइब करते हैं, आपके डॉक्टर आपको कब देते हैं, देखिए इसके अंदर दो मेडिसिन हैं। सबसे पहला है लिबोसिट्रिजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड और दूसरा मेडिसिन है मॉन्टेलोकास्ट सोडियम। दोनों मेडिसिन का अलग अलग काम है। आइए आगे समझते हैं। सबसे पहले हम बात करें कि इसका यूज क्या है। देखिए, यूज ऑफ लिबोसेट एम टैबलेट, क्या यूज है इसका, आप इसे कब यूज करते हैं आपके डॉक्टर्स। तो ट्रीटमेंट ऑफ स्नीजिंग एंड रनी नोज ड्यू टू एलर्जीज, यानी कि ऐसे मरीजों के लिए आपके डॉक्टर्स दवाई दे सकते हैं जब मरीज़ को बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, उसके नाक से पानी आता है और उसको एलर्जीज़ की वजह से ये समस्या होती है। साथ ही साथ हे फीवर और साथ ही साथ एलर्जिक स्किन कंडीशंस में भी आपके डॉक्टर इसे दे सकते हैं। एलर्जिक स्किन कंडीशंस में जैसे कि आपने देखा होगा, कई ऐसे मरीज़ होते हैं जिनको स्किन पर लाल लाल चकत्ते हो जाते हैं, स्किन लाल हो जाती है और उनको छोटे छोटे दाने स्टार्ट हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में आपके डॉक्टर इन्हें प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। देखिए, एलर्जिक राइनाइटिस कॉज कोल्ड लाइक साइन एंड सिम्टम्स सच एज प्राइमरी रनी नोज, सच एज रनी नोज, ईची आइज, कंजेशन, स्नीजिंग एंड साइनस प्रेशर। तो आपके डॉक्टर्स हे फीवर में भी जो मेडिसिन्स आपको ये दे रहे हैं, तो इसमें भी ये कंडीशंस हो सकती हैं, जैसे कि उसको एलर्जिक राइनाइटिस होना या उसको जुकाम खांसी वाले शाइन सिम्टम्स होना, जैसे नाक से पानी आना, आँखों से पानी आना, ठीक है, कंजेशन होना, नोज़ ब्लॉक हो जाना, जो स्नीजिंग्स हैं उसको छींकें ज़्यादा आती हैं, साइनसेस के अंदर प्रेशर ज़्यादा बनता है। ऐसी स्थिति में आपको डॉक्टर्स आपके प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। लिबुसेट एम टैबलेट के क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं, अगर ये साइड इफ़ेक्ट्स आपको होते हैं तो तुरंत आपको अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए या मेडिसिन तुरंत बंद कर देनी चाहिए। जैसे कि साइड इफ़ेक्ट ऑफ लिबुसेट एम टैबलेट, नोजिया यानी कि उल्टी जैसे इच्छा होना, डायरिया, दस्त लगना, ड्राइनेस इन माउथ मुंह का सूखना, फटीग यानी कि हल्की फुल्की थकावट से रहना, हेडेक यानी सिर में दर्द, स्किन रैशेस हो सकते हैं, स्लीपीनेस यानी कि हल्की नींद आना, वोमिटिंग यानी कि उल्टी होना। तो ये इसके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। अब अगर बात करें ये मेडिसिन काम कैसे करता है, क्योंकि देखिए इसके अंदर एक तो लिबोसिट्रिजिन है और साथ ही साथ इसके अंदर मॉन्टेलोकास्ट है। तो कैसे काम करता है आखिर ये, देखिए समझिए, इसे बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझना। लिबोसिट्रिजिन इज एन एंटी एलर्जिक विच ब्लॉक अ केमिकल मैसेंजर हिस्टामिन रिस्पॉन्सिबल फॉर रनी नोज, वाटरी आइज एंड स्नीजिंग। ओके, तो जो लिबोसिट्रिजिन है वो इस एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन है और ये ऐसे केमिकल मैसेंजर यानी हिस्टामिन को ब्लॉक कर देता है, जिसकी वजह से आपको नाक से पानी आना, आँखों से पानी आना और छींकें आती हैं। ओके, जिसे हम हिस्टामिन कहते हैं, उसकी वजह से आपको ये समस्या होती है। दूसरा, मॉन्टेलोकास्ट के बारे में अगर हम बात करें तो इसे ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट, इट वर्क बाय ब्लॉकिंग अनदर केमिकल मैसेंजर ल्यूकोट्राइन। दिस रिड्यूस इन्फ्लेमेशन, स्वेलिंग इन एयरवे, नोज, इम्प्रूव सिम्टम्स। अब देखिए यहाँ पर, आप देखिए ये क्या है, ये मॉन्टेलोकास्ट जो दवाई होती है, इसके अंदर जो ड्रग होता है इसके अंदर, वो ल्यूकोट्राइन जो एंटागोनिस्ट होते हैं और ये जो केमिकल को ब्लॉक करता है, ये ल्यूकोट्राइन केमिकल होता है, मैसेंजर होता है, उसे ब्लॉक कर देता है। अब ये ल्यूकोट्राइन जो होता है वो क्या करता है, ये आपके इन्फ्लेमेशन को बढ़ाता है, ठीक है। तो जब ये इन्फ्लेमेशन को बढ़ने से रोकेगा तो इसको केमिकल को ब्लॉक कर देता है। अब डोज एंड हाउ टू टेक, अगर हम बात करें कि इस टैबलेट को डॉक्टर आपको कैसे दे सकते हैं, आप कैसे इस टैबलेट को ले रहे हैं, तो समझिएगा थोड़ा सा। जैसे कि लिबोसिट्रिन एम टैबलेट मे बी टेकन विद और फूड, बट इट इज़ बेटर टू टेक इट एट अ फिक्स्ड टाइम।
मतलब कि ये आपको खाना खाने के साथ भी दिया जा सकता है, खाना खाने के बिना खाने के भी दिया जा सकता है, लेकिन फिक्स टाइम, जैसे अगर आपने आज 8 बजे लिया है तो आपको कल भी 8 बजे लेना है। दूसरा, स्टॉप टेकिंग लिवोसेट एम टैबलेट एट लीस्ट 3 days बिफोर टेकिंग एन एलर्जी टेस्ट एज इट कैन अफेक्ट द टेस्ट रिजल्ट।